नमस्कार। अक्सर बुखार और जुखाम के बाद खांसी आनी शुरू हो जाती है और काफ़ी दिन तक रहती है। कई बार खांसी थोड़ी थोड़ी देर में लगातार आती रहती है। इस तरह की खांसी के लिए छोटा सा घरेलू उपचार बता रहे हैं। इसके लिए लेंगे काली मिर्च और शहद। ये काली मिर्च के दाने हैं। इनमें से हम 3 काली मिर्च के दाने लेंगे और उन्हें पीस लेंगे पाउडर की तरह। यह शहद है। काली मिर्च गर्म तासीर की होती है और शहद की ठंडी तासीर होती है। यह पाउडर आधा चम्मच शहद के साथ मिलाकर सुबह, दोपहर और रात को सोने से पहले लें। यह खांसी या गला खराब होने पर ही शुरू कर दें। 1-2 दिन में खांसी में आराम मिलने लगेगा। धन्यवाद।